ये जो रेलगाड़ियां जाती हैं, ये न जाने कितने सपनों और कितने लोगों को लेकर जाती हैं ना। इस पर कुछ लिखा था कि कितने रास्तों से मिलाती हैं ना ये गुजरती हुई ट्रेनें। कोई अरसे बाद घर जाता है, कोई घर से बिछड़ जाता है, कोई सपने संजोने जाता है तो कोई मजबूरी ढोने के लिए।